Hello everyone, this is Jyoti Jen from Jyoti classes. Guys, here I am with you with some root words, but today's root words are some different. Guys, today's root words are based on some theme. Today I have taken theme on birds. I have taken theme on birds. Okay, so let's get started without wasting a time. My theme is aves or apiary. Here guys, aves mean birds. Aves means birds and apiary means बीज यानी आप जो मधुमक्खी कहते हैं वो. सो फर्स्ट आई स्टार्ट विद बर्ड्स. एव्स. हियर फर्स्ट वर्ड इज एविएशन. एविएशन इज अ नाउन. एविएशन में से आप वर्ड निकालते हैं एव्स, जिसका मतलब होता है बर्ड. ओके, आपको पता है एविएशन क्या होता है? जो आपने एयरफोर्स देखा है, जो एयर में एरोप्लेन है, उस एयरक्राफ्ट को जब डिज़ाइन किया जाता है तो सोचा जाता था कि इसको कैसे डिज़ाइन किया जाए. अब लगा कि जैसे स्काई में उड़ना है, बादलों में उड़ना है, तो ऑब्वियसली बादलों में कौन उड़ता है? बर्ड्स उड़ते हैं. सो कीप दैट एज अ बर्ड. उसको जब भी उसका स्ट्रक्चर फाइनलाइज किया गया तो वो बर्ड्स के अकॉर्डिंग किया गया. तो आप देखिए आज हमारे जो एरोप्लेन है वो बर्ड्स की शेप में है. वो जो शेप है उस एविएशन, द डिज़ाइनिंग, बिल्डिंग, फ्लाइंग ऑफ एयरक्राफ्ट. The designing, building, flying of aircraft. So aviation means design of aircraft. Okay. अब एविएशन का मतलब तो आपको समझ में आ गया कि डिज़ाइन ऑफ एयरक्राफ्ट. सो गाइस, उस एयरक्राफ्ट को, एरोप्लेन को चलाने के लिए कोई बंदा तो चाहिए. उस बंदे को क्या बोलेंगे? पायलट. तो पायलट कौन है? एविएटर. पायलट कौन है? एविएटर. ओके, एविएटर मीन्स पायलट. Okay, so here are the two words aviation and aviator, which means apps. So because of this, as you can identify aviation and aviator. Okay, and the next word is, my next word is aviarist. Aviary is the place where birds are kept. Aviary is a noun, aviator is a noun. Okay, and aviation is also noun. Clear? Aviary, अ प्लेस वेयर बर्ड्स आर केप्ट. जहाँ पर बर्ड्स को रखा जाता है उसे कहा जाता है एवियरी. एंड एवियरिस्ट इज अ पर्सन हु केप्ट द बर्ड्स. एवियरिस्ट वो इंसान होता है जो बर्ड्स को रखता है. वन हु कीप्स बर्ड्स इन एवियरी. देन आफ्टर एविकल्चर. एविकल्चर से आपको समझ में आ गया होगा, इट इज़ ऑल्सो नाउन. रियरिंग ऑफ बर्ड्स, जहाँ पर बर्ड्स का पालन होता है, उन्हें रखा जाता है, पालन किया जाता है. रेयरिंग ऑफ बर्ड्स इज कॉल्ड एविकल्चर. एंड द लास्ट वन एविसाइड. एविसाइड इज ऑल्सो नाउन डियर. एविसाइड मीन्स किलिंग ऑफ बर्ड्स. एविसाइड मीन्स किलिंग ऑफ बर्ड. देखिए CIDE जो साइड होता है ना, वो भी मर्डर होता है. उसका मतलब क्या होता है? किलिंग, मर्डर. CIDE साइड. ओके, एंड एविसाइड बर्ड्स का मर्डर, दैट इज किलिंग ऑफ बर्ड्स. क्लियर? So these are the birds based on aves. Okay guys, the next word is apiary. Apiary is the place where bees are kept, where beehives are kept. जहाँ पर मधुमक्खियों का जो छत्ता होता है उन्हें रखा जाता है, मधुमक्खियों को रखा जाता है. that place is called apiary. Okay, then one apiarist. Apiarist is a person who kept these bees. apiary जो इंसान इनको मधुमक्खियों को पालता है उसे बोला जाता है एपियरिस्ट. जस्ट लाइक एवियरिस्ट हु कीप्स बर्ड्स इन एवियरी, वैसे ही यहाँ पर बीज के बारे में है एपियरिस्ट. देन आफ्टर एपिकल्चर. एपिकल्चर का मतलब होता है रेयरिंग ऑफ बीज, जहाँ पर बीज का पालन होता है. इट्स अ टेक्निकल टर्म. And last one is apicide. Apicide, that is side means killing of bees. It's called apicide. Guys, here one more word, ornitho. ऑर्निथो दैट मीन्स ऑल्सो बर्ड्स. ऑर्निथो जो होता है ना बेटा, उसका मतलब भी बर्ड्स होता है. ये भी बर्ड्स से रिलेटेड है. ओके, ये टर्म जो है बर्ड्स से रिलेटेड है. आपको इस साथ में ये वर्ड्स भी करवाती हूँ मैं. ऑर्निथोलॉजी. ऑर्निथोलॉजी बेटा, इफ़ यू हैव स्टडीड माई अर्लियर वीडियोज, यू क्लियर नाउ अबाउट द टर्म ऑलॉजी. ऑलॉजी दैट मीन्स स्टडी. You are studying about something. Here ornitho that means bird and logy means study, that you are study of birds. ओके, ऑर्निथोलॉजिस्ट. ऑर्निथोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट क्या होते हैं? वो इंसान, वन हु स्टडीड अबाउट बर्ड्स. ऑर्निथोलॉजिस्ट, वन हु स्टडी अबाउट बर्ड्स, वन हु स्टडीज बर्ड्स. देन आफ्टर आई हैव टू वर्ड्स. फर्स्ट वन इज oviparous and viviparous. Guys, those who are students of science, they are familiar with this term
oviparous and viviparous. Can you tell me what is oviparous and what is viviparous? Ovi मतलब होता है जो एनिमल्स अंडा देते हैं. Species that lay eggs are called oviparous, whereas viviparous are those species that give birth to young one. जो बच्चों को पैदा करते हैं उन्हें viviparous कहा जाता है. So these are the terms of oviparous and viviparous. So today we are done so many birds through these birds and bees. Okay, so I hope you like my video. If you like it, please hit the like button, share and subscribe this video to all of your friends. Okay, and with new video I will come in front of you. Till that, goodbye, be safe at home, bye bye.